राज्य में मौसुमी दुर्बल सेप्टेम्बर पहले पुणी वर्षार संभावना एने केउं जिले में केते मात्रा वर्षार संभावना रही नहीं संपूर्ण अपडेट जाना ता पूर्व भिडियो को लाइक करूँ। जदि आपण मैंने आम चैनल नुआ प्रथम थर देखुए तेज एवं ही सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु जहाँफल पाणीपागर सठिक सूचना आम चैनल माध्यम पाइपर। तेबे लेट नक खबर पर नजर पकाए। राज्य में मौसुमी दुर्बल थिबारु किछि स्थान में स्वल्प वृष्टिपात होउछि। आसंता 31 तारिख पागर परिवर्तन आसीपारे बोली आकलन करिछि पाणीपाग विभाग। पुणी सेप्टेम्बर 1 तारिख बेलू बढ़िबो वर्षार परिमाण। यह अगस्ट मास 31 तारिख बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा राज्य में केतेक स्थान में होइपारे बोली पूर्वानुमान करिछि विभाग। अन्यपटे राज्य में गोटे किंबा दुईटी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा होइथिबार देखिबाकु मिलिछि। नवरंगपुर तेंतुल घंटे सर्वाधिक 22.0 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कराई। कोरापुट जिले सेप्टेम्बर जून 1 रु आज पर्यंत 884.2 मिलीमीटर स्वाभाविक वर्षा रही बेले राज्य में 782.0 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होइछि, जहाँ स्वाभाविक वर्षा ठारू 11% कम रही। केवल बौद्ध जिले में स्वाभाविक ठारू अधिक वर्षा होइथिबार आशा जनापड़ी। यह 18 जिले में स्वाभाविक वर्षा होइछि। सेहीपरि 11 जिले में स्वाभाविक वर्षा ठारू कम वर्षा रेकर्ड। बास यह थिला पाणीपागर लाटेस्ट अपडेट। एहीपरि पाणीपागर सठिक सूचना पाइबा आम चैनल सह जोड़ी होई रुहंतु। एबे ही सब्सक्राइब करी ऑल नोटिफिकेशन ऑन करी रखंतु जहाँफल पाणीपागर सठिक सूचना आम चैनल माध्यम पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट उत्कल टीवी।